हेलो गाइस, वेलकम टू बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज थोड़ी मेरी तबीयत ख़राब है। सो आज मेरी बेटी कह रही मम्मी आप ऐसा करो, बोला नुस्खा क्यों नहीं इस्तेमाल करते जो आप बचपन में करते थे। मैं तो बच्चों को मोटी इलायची के दाने और शहद साथ में मिक्स करके देती थी। इलायची के दाने पीस के अच्छे से शहद से चटाती थी तो उनका कफ वगैरह बिल्कुल ठीक रहता था। सो आज भी मैंने यही काम किया है। सो मैंने आज इलायची ले ली है और ये लौंग और काली मिर्च और साथ में ये शहद इसमें मिलाऊंगी। पतंजलि का शहद है ये, और इसको मैं कूटूंगी, फिर इसको मैं खाऊंगी।